तो लपेट दिया कहीं क्या इसका आर्मर को? हेलो दवा से तार लेके आओ। देखो तार। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे आज के ब्लॉग में। चलिए चलते हैं। आज एक गियर टूट गई है, आपको दिखाएंगे कैसे उसको हम लोग रिप्लेस करते हैं। तो हर रोज़ के ब्लॉग में आज के ब्लॉग कुछ नया होगा, पूरा ब्लॉग देखिएगा। और कुछ नया भी अगर रेलवे के बारे में जान सकते हैं तो आप जानिएगा। बहुत मज़ेदार आज की ब्लॉग होने वाली है। चलिए पूरा ब्लॉग देखिएगा, पूरा वीडियोज़ को देखिएगा। अभी चलते हैं स्टेशन पे, वहाँ पे लोग इंतजार कर रहे हैं। दो काम करेंगे, एक तो जो चल रही है TWS वर्क, उसके मार्किंग की एक वर्क करेंगे, दूसरा एक गियर टूट गई है उसको रिप्लेस करेंगे। तो दो काम के लिए हमारे साथ बने रहिए पूरे वीडियो में। आज मानसून ने पहली दस्तक दी है हमारे एरिया में। आज मानसून आज है आपकी तारीख 15 जून और मानसून का दस्तक होने के कारण पूरा वातावरण शांत सौम्य और बड़े ही राहत महसूस हो रही है। जो कड़क गर्मी थी, इतनी गर्मी थी पिछली कई दिनों से कि इस चिलचिलाती धूप में आपने देखा होगा कि वीडियो बनाते समय कितनी परेशानी झेलना पड़ता था। बहुत राहत महसूस हुई। रात से ही ऑलमोस्ट मानसून आ गई है। सुबह से ही थोड़ी बहुत रिमझिम करके बारिश हो रही है। एक तो बारिश, दूसरा रास्ते का मज़ा और ये ड्राइव, और अभी आगे स्टेशन पे जाके काम, मज़ा आ जाएगा। चलिए हम लोग चलते हैं। समय का, मौसम का और काम का सबका मज़ा लेते हैं। जुड़े रहिए, बने रहिए हमारे साथ। और हाँ, अगर आप नए हैं, पहली बार हमारी वेब ब्लॉग देख रहे हैं, तो ब्लॉग देखने के लिए CM झा ब्लॉग्स को भी सब्सक्राइब करिए। और अगर सिग्नलिंग सीखना चाहते हैं, रेलवे के बारे में जानना सीखना चाहते हैं, तो हमारी जो यूट्यूब चैनल है वेबी क्लास लर्न रेलवे टेक्नोलॉजी बाय CM झा सर, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। और अगर उसकी पेड वीडियो देखना चाहते हैं तो मेंबर बन जाइए। बहुत सारी चीज़ें हम बताते हैं, रोज़ सिखाते हैं, बताते हैं, सिग्नलिंग के बारे में बताते हैं, रेलवे के बारे में बताते हैं, और अपनी रेलवे की दिनचर्या भी आपके साथ शेयर करते हैं। गेट थी बंद, हम आ गए स्टेशन के आसपास। अभी गेट खुलेगी, ट्रेन पार हो गई है, फिर हम लोग पहुंचते हैं साइट पे जहाँ पे काम चल रहा है। चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो काम चल रहा है वो कल के लिए प्री वर्क चल रही है, तो ऑलमोस्ट सारे काम हो चुके हैं। कल देखते हैं, नया प्लांट की इंस्टॉलेशन होगी, आप लोगों को दिखाऊंगा, बड़े मज़ेदार वीडियो होगा। और आज चलते हैं, एक गियर टूटी हुई है उसको पहले देख लेते हैं। यहाँ पे सारे स्टाफ काम कर रहे हैं, प्री वर्क कर रहे हैं कि कल के ब्लॉक में कोई समस्या नहीं है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अगले पॉइंट पे, जहाँ पे एक गियर चेंज करना है जो टूट गई है किसी कारण से। उसको हम लोग रिप्लेस करके कंप्लीट करेंगे। खड़े हैं उस जगह पे जहाँ पे ये गड़बड़ी हुई है और मैं दिखाऊंगा आपको। ये हमारा सिस्टम है एक्सेल काउंटर, तो इसको अभी हम लोग रेक्टिफाई करेंगे दूसरा लगा के, और इसको चेंज करेंगे। कैसे हम लोग चेंज करते हैं ट्रैक डिवाइस अभी आप लोग को दिखाएंगे। आइए कुछ चीज़ें दिखाते हैं। रेलवे लाइन के बगल में जो कुछ चीज़ें रहती हैं, उन चीज़ों के बारे में हम आपको बताते हैं। ये मैं एक दिखाऊंगा, ये है SSP होती है स्विचिंग पॉइंट। हर एक स्टेशन या आसपास टी अट्रैक्शन वाले ये दिख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है संथालडी SSP। ये ट्रैक्शन वालों का अपना एक पॉइंट है, क्योंकि ऊपर जो है वो 25 हज़ार वोल्ट हैं। 25 हज़ार वोल्ट को ये कन्वर्ट करती है। स्विचिंग पॉइंट है, यहाँ पे सारे अर्थिंग वगैरह दिए रहते हैं, आइसोलेशन पॉइंट बनाए रहते हैं। अगर कहीं पर भी रेल लाइन में कहीं कुछ गड़बड़ी आती है तो विदिन 300 मिलीसेकेंड यानी 300 मिलीसेकेंड के बीच में यहाँ पर जो स्विच रहती है वो ट्रिप कर जाती है। स्विच के ट्रिप करते ही आपका वोल्टेज कट जाएगा एंड कोई भी हानि नहीं होगी। ये पूरे के पूरे आयरन मैश के साथ कवर्ड रहेंगे, क्योंकि कोई अंदर जा नहीं सकता है। कॉशन 25,000 वोल्ट की एक बोर्ड लगा दी जाती है इसमें। अगर ये बोर्ड नहीं लगा दी जाएगी तो आदमी चला जाएगा, पता नहीं चलेगा। पूरे के पूरी एरिया को प्लिंथ करके अर्थिंग कर दी जाती है कि कहीं से भी इसमें सर्च वोल्टेज नहीं है। क्योंकि ये जो पूरा एरिया देख रहे हैं ना, ये 25 हज़ार वोल्ट है। आपके यहाँ जो फीडर हैं वो 11,000 वोल्ट वाले फीडर हैं, जो बहुत ख़तरनाक होते हैं, जिसको हम लोग सबसे अधिक मानते हैं। और ये 25,000 वोल्ट है, 25,000 वोल्ट की ट्रैक्शन दी गई है। उसकी पूरी कंट्रोलिंग के लिए वो पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स रूम है। वो जो इक्विपमेंट रूम वहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको,
वो पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट रूम है। उस इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट रूम के अंदर ही सारे इक्विपमेंट रहते हैं और वो जो फंक्शन करता है वो फंक्शन करता है आपका ऑलमोस्ट रिमोटली, यानी कि इसकी कनेक्टिविटी कंट्रोल से रिमोटली है। एनी प्रॉब्लम रिमोट को कंट्रोल कंटिन्यूस मैसेज जाते रहते हैं। जिस लाइन पर खड़ा है ट्रेन आ रही है इधर से, एक ट्रेन यार्ड में जा रही है, उधर यार्ड में काम कर रहे हैं। तो बड़ा ही मौसम सुहाना है, आज बारिश हुई है मानसून की पहली, तो मज़ेदार समय है। तो चलिए अभी हमारे आ रहे हैं टूल्स वगैरह लेके, तो वो जो हम चेंज करेंगे, कैसे डीपी चेंज करते हैं वो आपको हम दिखाएंगे। एक्सेल क्वांटिटी डिटेक्टर चेंज करने की पूरा सिस्टम अभी हम आप लोग को दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से। बने रहिए हमारे ठिकाना है ना। हाँ तो घूम जा रहा है आपका, इधर से पकड़िए। वो घूम रहा है। एक ही साइड चेंज करना है ना, खाली इस पार वाला, इस पार वाला दोनों कर देने से। हाँ खोलना दोनों पड़ेगा, एक ही साइड वाला चेंज करने से हमारा सॉल्व हो जाएगा। के स्पीड से दुरंतो ट्रेन। एक 110 के स्पीड से दुरंतो ट्रेन गुजर गई एक लाइन में, और दूसरी लाइन में रेल वाले लोग काम कर रहे हैं। इधर ट्रैक डिवाइस खोलेंगे और उधर लोकेशन में जहाँ पे TX की वायरिंग है, उस वायरिंग के पास हम लोगों को कनेक्शन को खोल देना है, फिर वहाँ से तार को खींच लेंगे। TX RX का कनेक्शन ये वाला नीचे, ये TX 120 ये वाला है ना? ये TX है हमारा। टूटा है कौन सा? TX ना, नहीं RX। RX टूटा। RX ये दोनों, ये बोला। हाँ RX 2321 इधर दोनों, ये दोनों को उधर से फ्री करिए, फिर यहाँ से खोल के उसको निकाल दें। तो लपेट दिया कहीं क्या इसका आर्मर को? हेलो दवा से तार लेके आओ, देखो तार देगा। कौन चीज है सर? डंडा लेके आया है मास्टर जी। आदमी लोग डंडा रखता है, डंडा जब मारना है बड़ा कर लो, अभी हम हाँ, जब मारना है बड़ा कर लो और नहीं मारना है तो ऐसे दबा के छोटा कर लो। छोटा हो गया, डंडा छोटा हो गया, ठीक है। ये सब जुगाड़ है। पता कौन जिनिस का हम देखा है मास्टर लोग गुरु जी लोग ऐसा ही अब डंडा रखते हैं। बच्चा को जब मारना है बड़ा कर लो, छोटा कर लो, फिर जब नहीं मारना है तो। उन लोग को बताने के लिए हमको बहुत झुकना पड़ता है, बूढ़ा हो गया ना, झुकता नहीं है। पहले मुंह पे मारो, कोई दिक्कत नहीं है।